Hello, Namaskar, and a very good afternoon to all the viewers watching NCRT's live interactive session. This is Simran Singh and you have all connected with us through eVidya channel number 9. Besides this, you can watch the diverse programs of our NCRT on our YouTube channel, that is NCRT Official. And for this half an hour, we have a session of mathematics for all class 9 students. The topic that we are going to discuss today, it is Euclid's Geometry Part 1. And let me also introduce you to the expert for today's program. We have with us Mrs. Beena Prakash, senior PGT Mathematics at Campion School from Bhopal. Namaskar ma'am, we welcome you in the conversation. Namaste. Good afternoon to all my viewers. And viewers, if you would like to connect with us for any queries or any question, then here is our contact number flashing on your screens. It is 8800440559. Besides, you can always reach out to us through the mail ID flashing on your screens. It is training.helpdesk@ciet.nic.in. Let me also apprise you that we have another mail ID for class 9 students specifically. It is dth.class9@ciet.nic.in. So, ma'am, over to you. Let's begin the conversation. Try and understand more about what we are going to discuss in Euclid's Geometry Part 1. Yes, definitely. Now, today we'll be taking up Euclid's Geometry. This is actually, we are just discussing about how we have come across all the properties that we see in geometry. To begin with, let us discuss about the word geometry. Geometry, the word geometry has come from these two words, that is geo, which means earth, and study, that is metrometry. So it's a study of the measurements that we have on the earth. So this is just a simple definition we have. So what is geometry? Geometry is a branch of mathematics which deals with shapes, size, properties, spatial relationships of the objects around us. It also helps us in this understanding of structures, of their arrangements, and the principles that govern them. It plays a fundamental role in various fields like physics, engineering, architecture, art, etc. Now, to discuss about the properties, we need to understand the contributions that we got from the ancient civilization in geometry. To begin with, we start with ancient Egypt. Geometry was used for practical purposes by ancient Egypt. They made boundaries for the flooding river Nile. River Nile always had its overflowed and changed its direction, so they had system which prevented the flooding of the river Nile. So, iski jo boundaries jo banaye hain, that had certain shapes. The geometry, dekhiye, yahi pe shapes ka shuruaat hua hai. Or next is for the survey of land and used principles of geometry for demarking the land. Survey of land, that is study lands ka batwara, cultivation ke liye, agriculture purpose ke liye, jo demark ke kiya hai, wo sab ek shapes se kiya hai. So there also geometrical shapes were used. Constructed building structures and monuments like pyramid. Aap sabko malum hai pyramids Egypt's ke din hai. Unhone kitne precision ke saath construct kiya hai. So iske liye jo geometry use kiya hai, the knowledge of geometry. So we find that geometry was used thousands of years ago. Theek hai? And also जो धान फाउंड द वॉल्यूम ऑफ द ग्रेनरीज, दैट इज जो धान वगैरह उन्होंने जहाँ जहाँ रखते थे कल्टीवेशन के बाद, वो धान के वॉल्यूम्स क्वांटिटीज वो मेजर कर पा रहे थे. सो सी हाउ ओल्ड इज द नॉलेज दैट वी हैव इन ज्योमेट्री. देन केम मेसोपोटामिया. द बेबिलोनियंस हु लिव्ड इन द एंशिएंट मेसोपोटामिया हैड अ स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन इन ज्योमेट्री. दे ऑल्सो हैड स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन इन ज्योमेट्री. ये सब हमें हिस्ट्री से पता चल रहा है. They had different skills for solving mathematical problems related to areas and volumes. Unhone clay tablets used kiya for mathematical calculations. So that is regarding Mesopotamia. Now next comes the Indus Valley Civilization. Where skilled in, that is Indus Valley Civilization, they used mensuration and practical mathematics. Kaise pata chala ye cheeze? Jab humne excavate kiya to pata chala, the cities that were there in that at that time were very well planned and developed. Hum city us zamane ke, that is more than 3000 years ago, 3000 BC, before common era, tab ki baat kar rahe, abhi ki baat nahi kar rahe, bahut saal pehle, almost 5000 years ago.
ये सिटीज वेर वेरी वेल प्लान्ड, इनके रोड्स जो थे वेर ऑलमोस्ट पैरेलल टू ईच अदर, इनके पास अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम्स था, और इन्होंने जो ब्रिक्स यूज किए थे वो उन्होंने पका के बनाए थे, क्लिन फायर मतलब दे हैड एक्चुअली बेक्ड दैट, ये सब नॉलेज उनके पास था। एंड उनके डायमेंशन, जो ब्रिक का डायमेंशन उन्होंने यूज किया है वो 4:2:1, लेंथ ब्रेथ एंड हाइट, ये ऑलमोस्ट अभी यही रेशियो में चली रहा है। सो आप इमेजिन कर सकते हैं कि ज्योमेट्री कितनी पुरानी, दैट इज इंफॉर्मेशन दैट वी हैव ऑफ ज्योमेट्री इज सो ओल्ड। अब इंडियंस की बात करते हैं, इन एंशियंट इंडिया अब द मैनुअल्स, वी हैव मैनुअल्स ऑफ ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन, वो किस में लिखा है, सुलभ सूत्र ना, इसमें लिखा हुआ है सारे ज्योमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन के। एंड अल्तार्स, फायर प्लेसेस, अल्तार्स जो वेदी है जहाँ अग्निकुंड है, ये सब जो परफॉर्म करते हैं वैदिक राइट्स जो परफॉर्म करते हैं, ये सब कंस्ट्रक्ट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट ज्योमेट्रिकल शेप्स यूज किया है, और वो ज्योमेट्रिकल शेप्स यूज करने के लिए हमें अलग अलग प्रॉपर्टीज यूज करना पड़ा। तो आप सोच के देखिए, उस समय से सारे ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टीज उनको मालूम था, जो अल्तार जो वेदी हमने घर के लिए यूज किया है, घर जिन जो घर में बनाते थे उसका शेप्स होता था स्क्वायर एंड सर्कल, ये दोनों शेप्स उस जमाने में आए। और जो पब्लिक में था, जैसे मंदिर उस जमाने में जो भी मंदिर थे उसका शेप था रेक्टेंगल, ट्राइंगल, ट्रेपेजॉइड, ये शेप्स में थे। अब आप लोग सबको मालूम है इस चीज के बारे में, ये है एक श्रीयंत्र। अब आप इसमें देखिए श्रीयंत्र, इसमें आपको 9 triangles इंटरवुमन 9 triangles एक दूसरे से जुड़े हुए 9 isosceles triangles दिखेंगे। तो देखिए कितनी ब्यूटीफुल चीज है हमारे पास, जो सदियों पहले हमारे पास मिला है। तो ये सब चीजें सब थ्रू द नॉलेज ऑफ ज्योमेट्री की प्रॉपर्टीज आया है। एक्चुअली क्या है, ग्रीक मैथमेटिशियंस वेर द फर्स्ट टू एम्फेसाइज ऑन द रीजनिंग बिहाइंड द कंस्ट्रक्शन ऑफ द स्ट्रक्चर्स। जो भी कंस्ट्रक्ट किया थे स्ट्रक्चर्स में, सबसे बड़ा सबसे पहला कॉन्ट्रीब्यूशन जो दिखा है वो है ग्रीक मैथमेटिशियंस का। उन्होंने ये जो कंसेप्ट जो भी उन्होंने देखा है राउंड, उसका उन्होंने एक रीजन देखा है, जो कंस्ट्रक्शन हुआ है उसका रीजंस देखा है कि ये कंस्ट्रक्शंस के रीजंस क्या हो सकते हैं कि ये ऐसे खड़ा है ये स्ट्रक्चर्स। ये सब उस जमाने में ग्रीक मैथमेटिशियंस वेर द फर्स्ट टू डिस्कस ऑल दिस, दे वेर द फर्स्ट टू गिव सम रिटन प्रूफ्स। एक्चुअली जो बाकी सारे चीज वर्ड टू माउथ पब्लिसिटी से एक दूसरे से दे पास्ड ऑन दैट इंफॉर्मेशन, उन्हें एक जनरेशन टू जनरेशन इंफॉर्मेशन पास ऑन किया मुंह बोली, बट यहाँ पे अपने पास लिखा हुआ इंफॉर्मेशन है। द फर्स्ट नोन प्रूफ वॉज गिवन बाय थेल्स, थेल्स ग्रीक मैथमेटिशियन, उन्होंने क्या बोला है कि डायमीटर ऑफ अ सर्कल बाइसेक्ट्स द सर्कल सर्कमफेरेंस, दैट इज अगर एक सर्कल है उसका डायमीटर जो है सर्कल को 2 equal parts में कंस्ट्रक्ट करता है। और उन्होंने एक और चीज किया है, ही वॉज द फर्स्ट टू फाइंड द हाइट ऑफ अ पिरामिड यूजिंग शेडोज एट डिफरेंट टाइम, शेडोज एट डिफरेंट टाइम, तो हमें शैडो पिरामिड का हाइट निकालने का फॉर्मूला भी इन्होंने दिया है। और इनके एक फेमस स्टूडेंट थे, प्यूपिल थे पैथागोरस, इनके और इनके फॉलोवर्स ने भी ये बहुत सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन दिया है ज्योमेट्री में। ये सब बच्चों आप लोगों को मालूम होगा, द पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स थ्योरम विच सेज दैट इन अ राइट एंगल ट्राइंगल इफ वन ऑफ द वन दैट इज द साइड ऑपोजिट टू द राइट एंगल नोन एज हाइपोटेन्यूज, इसका जो लेंथ है स्क्वायर ऑफ द लेंथ है वो मिलता है सम ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ द अदर टू साइड्स, लाइक हियर ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर इज सी स्क्वायर। सो ये एक रिजल्ट मिला था, रिटर्न रिजल्ट उस जमाने में मिला है। इसके बाद नाउ कम्स यूक्लिड ऑफ अलेक्जेंड्रिया अगेन इन इजिप्ट, ही इज एक्चुअली नोन एज द फादर ऑफ ज्योमेट्री, वॉज अ ग्रीक मैथमेटिशियन हु वॉज बिलीव्ड अराउंड 3000 BC। ठीक है, compiled systematically all the known works in geometry and arranged it in his famous treatise known as elements, isko unhone ek element naam ka book se unhone publish kiya aur is element ko 13 chapters mein unhone baata। Element is actually a book which has foundational work in the history of mathematics that serves as the model for logical reasoning, which has definitions, isme sare definitions hai, postulates hai,
प्रोपोजिशंस हैं एंड थियोरम्स हैं. फाइन. नाउ इन्होंने दैट टाइम ही थॉट ज्योमेट्री एज एन एब्स्ट्रैक्ट मॉडल. ही डेवलप्ड ज्योमेट्रिकल नोशंस फॉर सॉलिड ऑब्जेक्ट्स. सॉलिड ऑब्जेक्ट क्या है? जिसके पास शेप है, साइज है, पोजिशंस है, विच कैन बी मूव्ड फ्रॉम एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है, एंड जिसके पास बाउंड्रीज है. एंड दे सेपरेट वन पार्ट ऑफ द स्पेस, द बाउंड्रीज ऑफ द सर्फेसेज आर कॉल्ड स्ट्रेट लाइन्स. ठीक है. अब इसमें से जो यूक्लिड ने अपने बुक में कुछ डेफिनेशंस उन्होंने लिखा है, उसके बारे में डिस्कस करना है. द फर्स्ट डेफिनेशन, बहुत सारे, देयर आर 26 डेफिनेशन, उसमें से जो मेन जो है वो लिखा देखेंगे हम. द फर्स्ट वन इज अ पॉइंट. व्हाट इज अ पॉइंट? अकॉर्डिंग टू यूक्लिड ही सेज दैट अ पॉइंट इज दैट विच हैज नो पार्ट. फाइन. अ पॉइंट विच हैज नो पार्ट. दूसरा है डेफिनेशन, अ लाइन, इसके डेफिनेशन है ए ब्रेथलेस लेंथ. ब्रेथलेस मीन्स चौड़ाई नहीं है जिसमें. ठीक है. द एंड्स ऑफ अ लाइन्स, दोनों लाइन्स के एंड्स को पॉइंट्स बोलते हैं. अ स्ट्रेट लाइन इज अ लाइन विच लाइज इवनली विथ पॉइंट्स ऑन इटसेल्फ. दैट इज ए लाइन के ऊपर जो पॉइंट्स है, देर आर मेनी पॉइंट्स, और जो पॉइंट्स, ऑल द पॉइंट्स विच मेक अ स्ट्रेट, दैट इज स्ट्रेट लाइन के ऊपर सारे पॉइंट्स इवनली लाई करते हैं. Next is a surface is that which has length and breadth only. Then comes the edges of a surface are lines. A plane surface is a surface which lies evenly with a straight line on itself. Now coming to the first definition, a point. Point ka definition unhone kya bataya? Which has no part. Ab iska matlab kya hua? No part. Kya hai iska definition? Inke book mein likha hai no part. इसको एक्चुअली क्लैरिटी नहीं है. अ लाइन विच हैज इज अ ब्रेथलेस लेंथ, लेंथ ब्रेथ नहीं है. अगेन इट्स नॉट क्लियरली डिफाइंड. हमें इसको क्लियरली डिफाइन करना है. अ सरफेस दैट हैज लेंथ एंड ब्रेथ ओनली, इसका डेफिनेशन क्या हुआ? अ प्लेन सरफेस इज अ सरफेस विच लाइज इवनली विद स्ट्रेट लाइन्स ऑन इटसेल्फ. ये अगर आप डेफिनेशन अगर ऐसे देखे जाएंगे अकॉर्डिंग टू यूक्लिड, उन्होंने दिया था, उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ मिसिंग है. तो ये मिसिंग चीज़ों के कारण कई मैथमेटिशियंस जो है उस समय के, दे डिड नॉट कंसिडर इट एज अ डेफिनेशन. जैसे पॉइंट, जैसे मैंने बताया पॉइंट. पॉइंट क्या है? व्हाट इज अ पॉइंट? द वन विच हैज नो पार्ट. अब ये नो पार्ट का डेफिनेशन क्या हो सकता है? इसको इन्होंने डिफाइन क्लियरली नहीं किया है, इसीलिए इसको दिस पार्ट पार्ट इज नॉट क्लियर बोले. नेक्स्ट डेफिनेशन है, अ लाइन इज ब्रेथलेस लेंथ. ब्रेथलेस लेंथ मतलब उसकी चौड़ाई नहीं है. दैट इज व्हाट वी अंडरस्टैंड नाउ. इसका उस समय क्लैरिटी नहीं था. तो हेंस जो यूक्लिड ज्योमेट्री के कुछ कुछ वर्ड्स जो है, जैसे पॉइंट है, अ लाइन है, अ प्लेन है, ये सब कुछ मैथमेटिशियंस उन जमाने के इन्होंने अनडिफाइंड टर्म्स में डाल दिया. इसको हम डिफाइन नहीं कर सकते. ठीक है. उसके लिए इन्होंने क्या किया है, एक मॉडल. दे ऑलवेज एक्सप्रेस थिंग्स इन टर्म्स ऑफ मॉडल्स. उनके लिए उन्होंने बताया कि हम मॉडल के थ्रू बताएं. मॉडल के थ्रू बताया तो उन्होंने ये डेफिनेशन दिया है डॉट का. जैसे पॉइंट है, दिस इज अ पॉइंट. पॉइंट मतलब डॉट विच हैज नो डायमेंशन. इनका कहना है कि इसका डायमेंशन नहीं है, ना लेंथ है ना ब्रेथ है. ये पॉइंट, दूसरा एम है, ये थर्ड पॉइंट क्यू है. सो दिस इज अ पॉइंट. दूसरा ये जो है, दिस इज अ लाइन. दैट इज ये सारे पॉइंट्स, ये ए बी सी, दैट इज वी कैन टेक अप डिफरेंट पॉइंट्स ऑन इट. ये सब उसी लाइन पे लाइन करता है. दिस इज अनदर लाइन दैट वी हैव, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एल से. दिस इज रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ टू पॉइंट्स ए एंड बी. ये स्पेसिफाई करवा रहे हैं कि ये दो पर्टिकुलर पॉइंट से तो जा ही रहा है, बट इसके साथ और भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं. सो दिस इज हाउ अ लाइन इज बिन एक्सप्लेन थ्रू रिप्रेजेंटेशन. हमने रिप्रेजेंटेशन के, अब ये रिप्रेजेंटेशन से ये क्लियर हो रहा है कि नो पार्ट का डेफिनेशन क्या हुआ. डेफिनेशन ये हुआ कि ये एक डॉट है, ये एक डॉट है, इसका ना लेंथ है, बट डॉट अगेन ये दिख रहा शेप इसका सर्कल, ये बाद में डिफाइन किया है, सर्कल विच हैज नो रेडियस, ऐसे करके डेफिनेशन हमने बाद में देखा है. और ये लेंथ, दिस इज अ लाइन विच इज गोइंग ऑन, दोनों साइड से एंड एक्सटेंड कर सकते हैं.
एंड द थर्ड पॉइंट इज अ प्लेन, इसको बोलते हैं प्लेन। प्लेन मीन्स बहुत सारे लाइंस इसमें हो सकता है, एनी देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइंस ऑन दिस सरफेस। ये एक सरफेस है, इस सरफेस मतलब इट्स ओनली जो चीज हम एक किसी चीज पर रख सकते हैं, दैट इज नोन एज अ सरफेस। दैट इज ये जो दिख रहा है आपको, ये एक बोर्ड है, ये एक सरफेस हुआ, ये एक सरफेस के ये जो एंड्स है इसको बोलते हैं एजेस। ये देखिए ये एंड्स क्या हुआ, ये स्ट्रेट लाइंस है, ये फॉर दिस ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो ये जो पार्ट है द सरफेस इज दैट विच हैज लेंथ एंड ब्रेथ टू ली, अ सरफेस इसका लेंथ एंड ब्रेथ। अब ये रेगुलर सरफेस हुआ था इसलिए हम इसका लेंथ एंड ब्रेथ का, अभी हमारे पास सरफेसेस हैं इररेगुलर शेप के तो इसमें लेंथ एंड ब्रेथ भी नहीं है, इट्स ओनली अ रीजन दैट इज देयर इन दैट। ठीक है, दिस इज एक्चुअली डेफिनेशन। दिस ये जो है प्लेन सरफेस, इसमें देखिए आप बहुत सारे लाइंस, ये पेन्स को देखेंगे तो आप लाइन, पेन इज कंसिडर्ड एज अ लाइन विच आई कैन कीप इट ऑन दिस, इट्स इसको आप इमेजिन करिए इसके ऊपर है ऐसे, दिस इज अ लाइन, दिस इज अ लाइन, दीज आर लाइन्स ऑन दिस सरफेस, इज दैट क्लियर। अब ये पेन को आप एक स्ट्रेट लाइन देखिए, दिख रहा है आपको एवरी पॉइंट, इसको आप स्ट्रेट लाइन, इसके विड्थ नहीं डायमेंशन, इसका डायमेंशन एकदम लेंथ पतला है लाइन, ये देखिए दिस वायर, ये जो कॉर्ड का वायर है इट कैन बी ट्रीटेड एज अ लाइन। ठीक है, अब इस लाइन में इट स्ट्रेट है तो ये सर ये सब पॉइंट्स माने जाते हैं इसके, सो दैट इज जॉइनिंग ऑल दीज पॉइंट्स वी गेट अ लाइन। तो हमारा जो डेफिनेशन जो डिफाइंड उस समय क्लियर नहीं था, थ्रू दिस मॉडल इट वॉज क्लियर, सो दैट इज वाई वी हैव सर्टन मॉडल्स फॉर इट। ठीक है, इज दैट क्लियर, ये क्लियर हुआ है ना। अब यूक्लिड ने आफ्टर टेकिंग अप दीज डेफिनेशंस इन्होंने क्या किया है, कुछ एक्सियम्स और पोस्टुलेट्स डिफाइन किए हैं, तो वो चीज हमको डिफाइन करना है। तो इनके यूक्लिड्स एक्सियम्स नॉट इन हिज ऑर्डर आर गिवन बिलो, व्हाट डज दैट मीन, कि जो यूक्लिड्स एक्सियम है वो क्या है, दिस इज विच कैन बी टेकन अप, दैट इज थिंग्स विच आर इक्वल टू द सेम आर इक्वल टू वन अनदर, things which are equal to the same are equal to one another. Ma'am, you are describing the theoretical aspects of mathematics and I am pretty sure that our viewers are able to understand it very well. Let me also apprise our viewers that we have the last 5 minutes left in the conversation. So for any queries, do write to us. Yes, ma'am, you may continue. Haan. Actually, kya hai? This particular chapter required certain theoretical informations. Because Euclid's geometry means Euclid, a Greek mathematician, he had given certain informations which was not described anywhere, it was not written anywhere. So he wrote all those assumptions thinking, collecting all the data from everywhere, he collected and made a book out of it. That is what is known as elements. So as per him, he made some axioms and postulate. What are axioms? That which it is understood it has to happen. Like here, things which are equal to same are equal to one another. अगर मैंने एक mathematics textbook लिया है, तीन बच्चों से मैंने mathematics textbook लिया है 9th class का, तो first textbook जो second बच्चे के mathematics textbook से same होगा, and second textbook hello? Yes, ma'am. You are clearly audible to us. Second textbook जो मैथमेटिक्स का है वो थर्ड चाइल्ड के टेक्स्ट बुक से अगर कंपेयर करेंगे तो वो सेकेंड टेक्स्ट बुक विल बी इक्वल टू द थर्ड टेक्स्ट बुक। तो व्हाट डज इट मीन कि पहला जो टेक्स्ट बुक है फर्स्ट चाइल्ड का एंड थर्ड चाइल्ड का टेक्स्ट बुक भी एक जैसे ही होगा, इजंट इट, दैट मीन्स थिंग्स विच आर इक्वल टू सेम थिंग, तो आई एम टेकिंग इट इक्वल टू द सेकेंड चाइल्ड टेक्स्ट बुक। तीन बच्चे तीनों के पास एक एक मैथमेटिक्स का एनसीईआरटी का टेक्स्ट बुक है, आप बताइए पहला बच्चे का एनसीईआरटी का टेक्स्ट बुक और सेकंड अभी लेटेस्ट एडिशन एक ही टाइप का एडिशन देख रहे हैं, एक ही साथ खरीदा हुआ उन्होंने बुक, द फर्स्ट बुक एंड सेकंड चाइल्ड्स बुक विल दे बी इक्वल, एंड देन फर्स्ट थर्ड चाइल्ड का बुक और सेकंड चाइल्ड का बुक विल दे बी इक्वल, दे विल बी इक्वल, दैट मीन्स दे आर ऑल इक्वल टू द सेम, दैट इज सेकंड चाइल्ड, द फर्स्ट एंड थर्ड चाइल्ड का बुक भी इक्वल होगा। सो दैट इज व्हाट यूक्लिड्स एक्सियम सेज, फर्स्ट एक्सियम सेज।
इट्स नॉट फर्स्ट रैंक दैट्स वन ऑफ द एक्सियम ठीक है इन्होंने भी लिखा इट्स नॉट इन ऑर्डर तो टू थिंग्स विच आर इक्वल टू सेम थिंग आर इक्वल टू वन अनदर अब नेक्स्ट If equals are added to equal, ma'am, I'll have to request you to please conclude your words because we are falling short of time. Okay, in that case, we'll discuss in length about this Euclid's axioms and then the postulates in the next class. Fine. Next class will not be that theoretical as we had it in this. We had to discuss this geometrical theoretical part of. Okay, thank you. Sure, ma'am. Thank you so much for connecting with us. And it's quite interesting to note that with the practical application, it is also important to understand the theoretical aspects of mathematics, especially for this particular topic that is Euclid's geometry for a change. Thank you so much, ma'am, for connecting with us. Thank you to all the viewers who have connected with CIET NCERT for this particular live interactive session of mathematics. Do not go anywhere because next up we have our program of social science where we are going to discuss more about our country, that is the geographical features of the country, the size, the location of India. And viewers, before wrapping up this conversation, an important piece of information for all of you. As you all know that for this academic year 2023 to 2024, NCERT textbooks are widely available all across the country. you may purchase them directly from the different sales counters of NCERT that are currently located at New Delhi, Ahmedabad, Bangalore, Kolkata and Guwahati. Also, you can place an order online for these particular textbooks and you can always download them in the PDF and the soft copy version. To explore more about them, feel free to explore the website of NCERT and the official link of the website is flashing on your screens. We will be right back with another session of social science. So, stay connected and keep watching Evidya channels. Namaskar.